Hello friends, in this video we are going to study about the mouth parts of cockroaches. So jo mouth parts hain, they are present in the preoral cavity. Mouth jo hai uske aage kuch appendages present hoti hain. They are movably articulated appendages, to ek dusre ke sath jo hai wo attached hoti hain aur move kar sakti hain ye appendages. Aur ye mouth ke aas paas that surrounds the mouth, cockroach ke jo mouth hai usko surround karti hai. And they help in masticating the food, in cutting the food. तो खाने को काटने और चबाने के काम आता है mainly that system mouth parts. तो there are total five appendages, five different kinds of appendages that are present. The first one is the labrum, the second one is the mandible, third is the first maxillae, fourth is the labium or second maxillae, while the fifth one is the hypopharynx. So jo we know that the cockroach jo hai that feeds on, it's like bread, rotten fruits, vegetables, cotton, paper, cloth, leather, so all such kind, even the dead bodies of animal. So in sabko khane ke liye, to cut them, in order to masticate them, in order to make them reach up to the mouth, certain appendages are present above the mouth in the preoral cavity. They are known as the mouth parts. So if we see the whole structure, here we can see with the help of a diagram. So this is the mouth. This represents the mouth region, where we can see this is the labrum. So labrum jo hai sabse upar ki appendage hai, to isko upper lip bhi kaha jata hai, and it is considered as the roof. So this is the roof, chhat ki tarah jise hum keh sakte hain. This is labrum. This is present as which is also called as upper lip, present on the roof of, which considered as the roof of preoral cavity. So this is labrum. Ab yahan pe we can see, here you can see the mandible. The second labrum ke baad aata hai mandible. To mandible ke baad this is the structure of the mandible. The third one is the maxillary, maxilla. So mandible ke niche we can see maxilla. So these three structures we can see here. We can see some labial pads kind of structure. So ye upar se agar hum cockroach ko dekhenge, so this kind of structure we can see the upper lip. Upper lip, after that we will see the mandible and then the first maxilla. Agar hum niche ki taraf se dekhen, then the structure will be like that, in which we can see labium. So this is the lower lip. Labium is the lower lip, while the labrum is considered as the upper lip. So upper lip jo hai upar se is tarah se dikhega, and lower lip niche se is tarah se. This is the lower lip, labium, right? So this is the upper and the lower lip, and in between them are these three structures like mandible, first maxillae, hypopharynx. All these three structures are present between the labrum, which is the upper lip, and labium, or we can say them as the second maxillae, as the which is lower lip. So upper lip, lower lip, in dono ke beech mein mandible, first maxillae, even the hypopharynx. So all these three structures are present in these two appendages, which is upper lip and the lower lip. Now first of all, if we see the labrum, so ye labrum ka hai. I have already shown you the diagram here again. This is the labrum, right? The upper lip. So jo labrum hai, this is the diagram of the labrum. So ye inner view hai, yani ki andar ki taraf se wo plate jo hai, ye kis tarah ki appendage hai. So it's a rectangular plate. Here we can see it's a rectangular kind with a median notch in the lower border. So niche ki taraf se agar hum dekhenge, there is a median notch. Here we can again see this is the median notch of the labrum. So it's a rectangular plate with a median notch in the lower border, and this labrum articulates with the lower margins of the clypeus with the help of labroclypeal suture. The labrum articulates with the lower border of clypeus with the help of labroclypeal suture, right? And it forms the roof of the preoral cavity, and it is also called as upper lip, right? The further thing is, ab iska function kya hai? The function is, it serves to hold the food. Iska kaam hai khane ko pakad ke rakhna.
ठीक है. द नेक्स्ट थिंग हियर वी कैन सी इन द डायग्राम इज द प्रेजेंस ऑफ दिस काइंड ऑफ स्ट्रक्चर विच इज एपीफेरेनिक्स. सो वी नो दैट इट्स द इनर व्यू, अंदर की तरफ से दिखाया गया है. सो दे अंदर की तरफ से जो है ये एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है. सो इन ऑन इट्स इनर सर्फेस देर इज अ काइटेनियस रिज विच इज कॉल्ड इज एपीफेरेनिक्स एंड दिस एपीफेरेनिक्स कैरीज द टेस्ट रिसेप्टर. तो इनके पास जो है टेस्ट रिसेप्टर कैरी करता है, तो इससे जो है खाने का टेस्ट पता चलता है कॉकरोच को, बिकॉज दिस एपीफेरेनिक्स कैरीज द टेस्ट रिसेप्टर एंड इट इज इट्स अ काइटेनियस रिज. सो दिस इज अबाउट द लेब्रम. द नेक्स्ट थिंग इज अबाउट द मैंडिबल नाउ. तो अब जो लेब्रम है उसके बाद सेकेंड द अपेंडेज कम्स इज द मैंडिबल. सो इट लाइज ऑन द साइड्स ऑफ द माउथ. अब जो माउथ है उसके साइड पे जो है मैंडिबल जो है लगे होते हैं. सो हियर अगेन वी कैन सी इन द डायग्राम इट लाइज दिस इज द मैंडिबल. सो इट लाइज ऑन द साइड्स ऑफ द माउथ. दैट्स वेरी करेक्ट दैट इट लाइज ऑन द साइड्स ऑफ द माउथ जस्ट बिहाइंड द लेब्रम एंड ईच मैंडिबल इज स्टाउट. हियर वी कैन सी दिस इज द डायग्राम ऑफ द मैंडिबल. ईच मैंडिबल इज स्टाउट हेवीली स्क्लेरोटाइज्ड ट्राइंगुलर अपेंडेजेस बियरिंग टीथ ऑन इट्स इनर एज. सो अगर हम उसके अंदर की तरफ देखेंगे सो अंदर की तरफ से वो जो है टीथ बियर करता है. सो दीज आर द टीथ ऑफ द मैंडिबल. राइट नाउ देयर इज दिस इज अ स्ट्रक्चर विच इज कॉन्डाइल. दिस इज अ दिस स्ट्रक्चर आर्टिकुलेट्स विद द जीना विच इज अगेन अ स्क्लेराइट. हियर वी कैन सी इन द डायग्राम द विच इज द इन केस ऑफ मैंडिबल द कॉन्डाइल आर्टिकुलेट्स अबव विद द जीना. सो दिस स्ट्रक्चर इज द जीना. तो इस स्ट्रक्चर के साथ जो है मैंडिबल में जो कॉन्डाइल स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है वो इसके साथ अटैचमेंट करता है जीना के साथ एंड जीना इज ए काइंड ऑफ स्क्लेराइट मेड अप ऑफ काइटिन. राइट नाउ हियर सो दिस कॉन्डाइल आर्टिकुलेट्स अबव विद द जीना. द नेक्स्ट थिंग इज अबाउट दिस प्रोस्थिका. सो दिस रीजन इज लेस स्क्लेरोटाइज्ड. सो द लेस स्क्लेरोटाइज्ड रीजन इज कॉल्ड एज द प्रोस्थिका. यहाँ पे स्क्लेराइट्स कम है या ये कम काइटेनियस है तो इसको प्रोस्थिका कहेंगे. एंड यहाँ पे जो मैंडिबल है अब उसका फंक्शन क्या होता है. द मैंडिबल बेसिकली सर्व्स टू कट एंड मेस्टिगेट द फूड. ये खाने को काटने और चबाने के काम आता है. और ये जो ऊपर मसल्स लगे हुए हैं दीज आर एबडक्टर एंड एडक्टर मसल्स. हियर इज द डिफरेंस बिटवीन द स्पेलिंग इज एबडक्टर एंड दिस इज एडक्टर मसल्स एंड दे हेल्प देम इन द मूवमेंट. और जब मैंडिबल की जरूरत नहीं होती है व्हेन नॉट इन यूज द टीथ ऑफ द लेफ्ट मैंडिबल ओवरलैप दोज ऑफ राइट. क्योंकि दो मैंडिबल प्रेजेंट है, लेब्रम बीच में सेंटर में प्रेजेंट है और साइड में मैंडिबल्स प्रेजेंट है. सो वी नो दैट व्हेन नॉट इन यूज द टीथ ऑफ द लेफ्ट मैंडिबल ओवरलैप द राइट मैंडिबल. तो जो लेफ्ट मैंडिबल टीथ है वो राइट के ऊपर ओवरलैप कर जाएगा. So this is about the mandible and its function. The next thing is about the first maxillae. So in case of first maxillae, yeah, we can say them as a maxillae. They are situated also on the sides of the mouth, just behind the mandible. ये भी जो है mouth के sides पे ही present होते हैं. अब ये mandible के भी थोड़े से नीचे present हैं. So if we see again the diagram over here. This is here we can see. So यहाँ पे mandible है. Mandible के नीचे ये क्या है, first maxillae. Labrum, labrum के ही side में mandible, side इसी के नीचे जो है first maxillae. So this is the mandible, this is the first maxillae. So this is very right that they are situated on the sides of the mouth. दोनों mouth के side में present है and behind the mandible, mandible के पीछे present है. Now the other thing is that each maxilla is a biramous appendages. तो biramous का मतलब है जो appendages हैं they are branched. तो branched appendages हैं like this we can see. यहाँ पे branching हो रखी है कि यहाँ को और एक इस तरफ से, तो ये दो branch निकली हुई है and that's why this is a biramous appendages and consist of three main parts. तीन main parts present है which is protopodite, endopodite, exopodite. मतलब कि ये कि एक ही पूरे अपेंडेज के अंदर जो है एक अपेंडेज को तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है विच इज प्रोटोपोडाइट, एंडोपोडाइट एंड एक्सोपोडाइट. इन केस ऑफ दे आर बायरेमस बिकॉज दे आर ब्रांच्ड, दो ब्रांचिंग हो रखी है दो में, तो दे आर बायरेमस अपेंडेजेस. सो द बेसल पार्ट इज फर्स्ट ऑफ ऑल इज द प्रोटोपोडाइट.
तो प्रोटोपोडाइट जो है वो कार्डो और स्टाइप का बना होता है. सो हेयर वी कैन सी इन आर डायग्राम दिस इज द कार्डो एंड दिस इज द स्टाइप. सो कार्डो एंड स्टाइप कलेक्टिवली फॉर्म द प्रोटोपोडाइट. कार्डो जो है वो बेसल पार्ट है, दिस इज द प्रॉक्सिमल पार्ट एंड बोथ द कार्डो एंड द स्टाइप दे आर द टू ज्वाइंट्स विच आर सेट एट एन एंगल टू ईच अदर. तो एक एंगल से एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं. कार्डो जो है वो प्रॉक्सिमल पार्ट है, मतलब कि जो जो हेड के साथ, सपोज दिस यहाँ पे जो है दिस इज द हेड, तो अगर यहाँ पे हेड कंसिडर करें तो हेड के साथ इट कार्डो आर्टिकुलेट्स विद द हेड, राइट, एंड इट्स द प्रॉक्सिमल पार्ट. और जो डिस्टल ज्वाइंट है यानी कि जो नीचे प्रेजेंट है दैट्स द स्टाइप एंड इट हैंग्स फ्रॉम द कार्डो. सो दिस इज विजिबल फ्रॉम द डायग्राम एंड दे बोथ कलेक्टिवली फॉर्म द प्रोटोपोडाइट. नेक्स्ट वन इज द एक्सोपोडाइट. So this structure represents the exopodite, and the exopodite is a long structure which arises from a small projection. तो यहां से छोटी सी projection से arise होता है जिसको हम कहते हैं palpiform. And this exopodite जो है वो कहां पे present होता है? The exopodite is present at the distal end of the stipe on its outer side. तो बाहर की तरफ ये जो स्ट्रक्चर है ये बाहर की तरफ प्रेजेंट होता है. सो एट द डिस्टल एंड ऑफ द स्टाइप ऑन द आउटर साइड द एक्सोपोडाइट इज प्रेजेंट एंड इट अराइजेस फ्रॉम ए स्मॉल प्रोजेक्शन विच इज नोन एज द पेल्पीफर. तो पेल्पीफर से अराइज होता है. नाउ फर्दर दे आर फर्दर मेड अप ऑफ फाइव ज्वाइंट्स, 1, 2, 3, 4, 5 बियरिंग द सेंसरी ब्रिसल्स. यहाँ पे ब्रिसल्स जो है प्रेजेंट है, 2 से लेके 5 तक ब्रिसल्स प्रेजेंट है. सो दे आर कलेक्टिवली कॉल्ड एज द मैक्सिलरी पैल्प एंड दे आर सेंसिटिव टू टच. तो ये जो ब्रिसल्स हैं, दीज ब्रिसल्स आर सेंसिटिव टू टच. तो दिस इज अबाउट द मैक्सिलरी पैल्प एंड दे अराइजेस फ्रॉम द स्मॉल प्रोजेक्शन पेल्पीफर. सो दिस इज अबाउट द एक्सोपोडाइट. नाउ द थर्ड वन इज द एंडोपोडाइट. अब जो एंडोपोडाइट है वो वी कैन सी ये स्ट्रक्चर, दिस स्ट्रक्चर रिप्रेजेंट्स द एंडोपोडाइट. कहाँ पे प्रेजेंट है? इट इज प्रेजेंट एट द डिस्टल एंड ऑफ द स्टाइप बट इंटरनल टू द मैक्सिलरी पैल्प. अब इंटरनल है, अंदर की तरफ प्रेजेंट है ये, और ये बाहर की तरफ प्रेजेंट है. सो वी कैन से इंटरनल टू द मैक्सिलरी पैल्प. नाउ दे कंसिस्ट ऑफ आउटर हुड लाइक गेलिया, ये बाहर की तरफ गेलिया, एंड इनर प्लेट लाइक लेसिनिया, राइट. सो गेलिया और लेसिनिया से बना होता है. अब ये जो लेसिनिया है इट एंड्स इन ए पॉइंटेड शार्प क्लॉज एंड बियर्स ब्रिसल्स ऑन इट्स इनर मार्जिन. तो अंदर की तरफ ये जो है ब्रिसल्स जो है बियर करता है, राइट. नाउ व्हेन नॉट इन यूज दिस लेसिनिया फिट्स इन टू द ग्रूव ऑफ द गेलिया. तो जब लेसिनिया का कोई इस्तेमाल नहीं हो रहा होता है उस टाइम पे ये इसके ग्रूव जो होता है इसके अंदर, तो उसके अंदर ये फिट हो जाता है. तो यानी कि जब काम नहीं होगा लेसिनिया जो है गेलिया के अंदर फिट हो जाएगा. लेकिन लेसिनिया का काम क्या है? वी नो दैट देयर इज अ प्रेजेंस ऑफ क्लोज. सो दीज क्लोज सर्व्स टू अटैच द फूड एंड सर्व एंड बेसिकली जो ये क्लॉज हैं ये फूड को अटैच करने में हेल्प करते हैं, इसको होल्ड करते हैं. दे यूज टू होल्ड द फूड विद द हेल्प ऑफ क्लॉज एंड देन सर्व इट टू द मेंडिबल फॉर द मेस्टिकेशन. तो मेस्टिकेशन के लिए मेंडिबल तक जो है खाना पहुंचाने का काम जो है क्लॉज का होता है. सो दीज क्लॉज होल्ड द फूड एंड सेंड इट टू द मेंडिबल, राइट. सो दिस इज अबाउट द होल. ऑल्सो ये जो है they also use for cleaning the antennae and the prolegs. So ये जो हमारे पास structure है, हमारे पास we can say the antennae and the maxillary pulp है, ये जो lacinia galea है, they are also useful for cleaning the antennae and the prolegs of the cockroach. So ये हमारे पास हो गया about the first maxillae. Now the next one is the labium. अब जो labium है एज इन द इनिशियल स्टार्टिंग आई हैव सेड दैट कि ये जो लेबियम है दे आर ऑल्सो नोन एज द लोअर लिप. तो सबसे नीचे वाली प्लेट जो है वो लेबियम है, सबसे ऊपर वाली प्लेट जो है वी कैन से ब्रॉड रेक्टेंगुलर प्लेट जो हमने कही थी लेब्रम है. सो उसी तरह दिस इज द लेबियम विच इज ऑल्सो नोन एज द सेकेंड मैक्सिले. अब इसको सेकेंड मैक्सिले क्यों कहा जाता है? बिकॉज जो इसका स्ट्रक्चर है लेबियम का दैट
इज एक्चुअली द सेम लाइक दैट ऑफ द फर्स्ट मैक्सिले, तो उसी से रिजेंबल करता है बहुत ज्यादा, इसलिए इसको सेकेंड मैक्सिले कहा जाता है. एंड इट लाइज बिहाइंड द फर्स्ट मैक्सिले, फर्स्ट मैक्सिले के नीचे लाए करता है, सबसे नीचे जो लोअर लिप बना लेता है. एंड इट इज फॉर्म बाय द फ्यूजन ऑफ ए पेयर ऑफ अपेंडेजेस, ये बहुत सारी अपेंडेजेस की फ्यूजन के कारण बनता है. यहाँ पे जो है ये सेपरेटेड पेयर में नहीं है, दे पेयर्स आर एक्चुअली फ्यूज, समवेयर इट इज पार्शली फ्यूज, समवेयर इट्स टोटली फ्यूज. सो इस तरह से ये बना होता है लोअर लिप. एंड इट फॉर्म्स द फ्लोर, तो सबसे नीचे का फ्लोर बनाता है ऑफ द प्रीओरल कैविटी एंड हेंस कॉल्ड एज द लोअर लिप. द सेकेंड थिंग इज दैट द सेकेंड मैक्सिले हैज द सेम बेसिक स्ट्रक्चर एज दैट ऑफ द फर्स्ट मैक्सिले. तो जैसे अभी हमने फर्स्ट मैक्सिले पढ़ा है, उसी तरह का स्ट्रक्चर जो है सेकेंड मैक्सिले का भी होता है. इसके पास भी तीन बेसिक पार्ट है पूरी अपेंडेजेस के, जिसको डिवाइड किया गया है इंटू प्रोटोपोडाइट, एंडोपोडाइट एंड द एक्सोपोडाइट. सो इफ वी सी द डायग्राम, सो हियर दिस इज द लोअर लिप लेबियम. सो इनिशियली भी दिखाया गया था लेबियम का स्ट्रक्चर. अगेन इफ यू वॉन्ट टू सी, सो दिस इज एक्चुअली द लेबियम. सो इस तरह से लेबियम का स्ट्रक्चर हमें कॉकरोच में दिखता है, अगर पूरे माउथ पार्ट के साथ अटैच करके देखना हो. एंड हियर वी कैन क्लियरली सी फ्रॉम द इंटरनल, नीचे की तरफ से अगर देखेंगे कि जो मैक्सिला है, फोर्स्ट मैक्सिला, वो कितना ज्यादा एकदम विजिबल है. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द लेबियम अगर हम उसको देखेंगे. नाउ जो लेबियम है, इसमें जो सबसे ज्यादा बात यह है कि जो जो इन केस ऑफ दिस स्ट्रक्चर दे आर फ्यूज टूगेदर अलोंग द मीडियन लाइन टू फॉर्म ए ब्रॉड प्लेट. तो ये जो है फ्यूज्ड है, दिस इज द मीडियन लाइन. सो इफ दिस इज द मीडियन लाइन, सो द इन बिटवीन द मीडियन लाइन दी स्ट्रक्चर्स आर फ्यूज टूगेदर अलोंग द मीडियन लाइन टू फॉर्म ए ब्रॉड प्लेट. एंड दिस प्लेट कंसिस्ट ऑफ थ्री पार्ट्स. प्रोटोपोडाइट की बात करेंगे, सो दिस स्ट्रक्चर रिप्रेजेंट्स द प्रोटोपोडाइट. एंड इन केस ऑफ प्रोटोपोडाइट दे आर फ्यूज टूगेदर टू फॉर्म ए ब्रॉड प्लेट. और यही जो प्लेट है वो तीन हिस्सों में डिवाइडेड है. दिस इज द अपर ब्रॉड, दिस इज द मिडिल स्मॉल, एंड दिस इज द लोअर स्मॉलर, सबमेंटम, मेंटम एंड प्री मेंटम. सबमेंटम और मेंटम जो है दोनों मिलकर बनाते हैं पोस्ट मेंटम, वाइल ये जो नीचे वाला है दैट इज द प्री मेंटम. एंड द पोस्ट मेंटम एंड प्री मेंटम कलेक्टिवली फॉर्म्स द प्रोटोपोडाइट. अब ये जो पोस्ट मेंटम है, अगर हम इसे फर्स्ट मैक्सिले से अटैच करेंगे तो दिस रिप्रेजेंट्स द कार्डो. सो ये जो है कार्डो से फ्यूज्ड कार्डो रिप्रेजेंट करता है, जबकि प्री मेंटम रिप्रेजेंट्स द फ्यूज स्टाइप. सो दिस रिप्रेजेंट्स द फ्यूज्ड कार्डो एंड दिस रिप्रेजेंट्स द फ्यूज टाइप ऑफ द फर्स्ट मैक्सिले. राइट, सो दिस इज अबाउट द प्रोटोपोडाइट. नेक्स्ट वन इज द एंडोपोडाइट. तो एंडोपोडाइट दिस स्ट्रक्चर, अब ये जो स्ट्रक्चर है, दिस स्ट्रक्चर रिप्रेजेंट्स द एंडोपोडाइट. अगर इसको हम यहां से डिवाइड करें, सो दिस इज द मीडियन लेन. राइट, अब मीडियन से डिवाइड करेंगे तो दोनों तरफ जो है सेम पेयर ऑफ अपेंडेजेस वी कैन सी. नाउ इन केस ऑफ एंडोपोडाइट दे आर पार्शियली फ्यूज्ड, वाइल इन केस ऑफ प्रोटोपोडाइट दे आर टोटली फ्यूज्ड टू फॉर्म ए ब्रॉड प्लेट एंड दे आर partially fused. So we can see in the diagram that they are partially fused and they are together known as the ligula. तो पूरे के पूरे appendages को, इन दोनों को मिला के it forms the ligula. Right? ये ligula बनाते हैं, इनको totally ligula कहा जाता है. अब हर ligula, each half of the ligula, अगर दोनों ligula का एक आधा हिस्सा देखा जाए तो हर एक आधा हिस्सा जो है लाइग्यूला का, दैट कंसिस्ट ऑफ इनर स्मॉल ग्लोसा एंड आउटर लार्ज पैराग्लोसा. तो अंदर जो स्मॉल ग्लोसा है दैट रिप्रेजेंट्स द फ्यूज्ड लेसिनिया. तो हमने लेसिनिया जो है अंदर की तरफ था इन केस ऑफ फर्स्ट मैक्सिले, तो लेबियम में भी ये अंदर की तरफ दिख रहा है. सो दिस रिप्रेजेंट्स द लेसिनिया. और जो पैराग्लोसा है वो रिप्रेजेंट करता है गेलिया को, फ्यूज्ड गेलिया, क्योंकि गेलिया जो था फर्स्ट मैक्सिले में भी बाहर था. सो इन केस ऑफ पैराग्लोसा जो कि आउटर साइड में है, ये रिप्रेजेंट करेगा गेलिया को, फ्यूज्ड गेलिया. राइट, नाउ द फंक्शन ऑफ ग्लोसा, अगर हमें फंक्शन देखना हो, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ ग्लोसा एंड पैराग्लोसा. सो द फंक्शन ऑफ ग्लोसा एंड पैराग्लोसा इज टू चेक द लॉस ऑफ फूड पार्टिकल्स फ्रॉम द मैंडिबल. तो ग्लोसा और पैराग्लोसा देखते हैं कि कितना खाना जो है वो लॉस हो गया है मैंडिबल से, क्योंकि मैंडिबल का काम है टू कट एंड टू मेस्टिकेट द फूड, खाने को काटना और चबाना. और उसमें से कितना लॉस हुआ है ये चेक करता है ग्लोसा एंड द पैराग्लोसा ऑफ द एंडोपोडाइट ऑफ द लेबियम और सेकेंड मैक्सिले.
Also, the second thing is they help in pushing the food into the mouth. So, glossa और paraglossa का एक और काम हो गया कि ये खाने को push करते हैं mouth तक पहुंचाने के लिए. So, these are the functions of the glossa and paraglossa. Now, यहाँ पे हम third देखते हैं. This whole structure represents the exopodite. So, these are the exopodite. Now, they are absolutely not fused. तो ये बिल्कुल भी fused नहीं है. They are not fused together. They are absolutely not fused. They are separated. And exopodite का जो structure है, they arises from a large projection which is called palpiger. This is palpiger, not palpifer. Palpifer is in the case of the first maxillae. This is palpiger. P-A-L-P-I-G-E-R. And this palpiger से जो है तीन जो है joints arise होते हैं जिसको हम collectively बोलते हैं labial palps. So यहाँ से palpiger से तीन joints हैं. They are the labial palps. They are shorter than the maxillary palp and they constitute the bristles that are sensory in nature. तो ये sensory organ की तरह काम करता है. तो they are sensory in nature and they are smaller than the maxillary palp of the first maxillae. So this is whole about the we can say about the first labium, sorry, labium or the second maxillae. So ab last jo hamare paas bacha hai, lower lip bhi pad liya hai, upper lip bhi pad liya hai. Upper lip is the labrum, lower lip is the labium. अब द लास्ट हमारे पास बचा है दैट इज द हाइपोफेरेनेक्स. जो हाइपोफेरेनेक्स है वो बीच में प्रेजेंट है. टंग लाइक स्ट्रक्चर है बट एक काइटेनियस स्ट्रक्चर है विद टू पॉइंटेड लॉब्स जिसको हम सुपरलिंगुआ कहते हैं. अब ये जो स्ट्रक्चर है ये प्रेजेंट कहाँ पे है, ये हैंग करता है, लटकता है इन द प्रीओरल कैविटी जस्ट इन फ्रंट ऑफ लेबियम. लेबियम क्या है, लेबियम इज द लोअर लिप. लोअर लिप के आगे एंड बिटवीन द फर्स्ट मैक्सिले, जो फर्स्ट मैक्सिले के अपेंडेजेस हैं उनके बीच में और लोअर लिप के आगे इन फ्रंट ऑफ द लेबियम एंड बिटवीन द फर्स्ट मैक्सिले. इसका काम क्या है, इट रिसीव्स सलाइवा फ्रॉम द सलेवरी डक्ट. तो सलाइवा रिसीव करता है सलेवरी डक्ट से एंड डायरेक्ट्स इट ऑन द फूड. तो बेसिकली हमारे पास हाइपोफेरेनिक्स का काम है सलाइवा को कलेक्ट करना और फिर उसको फूड के ऊपर फूड पे मतलब कि टू डायरेक्ट इट ऑन द फूड, फूड के ऊपर छोड़ देना. तो यानी कि खाने को सलाइवा के साथ मिक्स करवाने का काम जो है हाइपोफेरेनिक्स का हो जाता है. एंड दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द हाइपोफेरेनिक्स विच इज कंसिस्टिंग ऑफ सलेवरी डक्ट. इट रिसीव्स द सलाइवा फ्रॉम दिस डक्ट एंड हेल्प्स इट टू डायरेक्ट इट ऑन द फूड, खाने को खाने के ऊपर इसको खाने को मिक्स करना सलाइवा के साथ. दिस इज द फंक्शन ऑफ द हाइपोफेरेनिक्स. नाउ द नेक्स्ट थिंग इज कि अभी जो जितने भी हमने माउथ पार्ट्स पढ़े हैं, दी माउथ पार्ट्स ऑफ कॉकरोचेज आर सेड टू बी ऑफ च्यूइंग टाइप. क्योंकि ये खाने को चबाते हैं तो ये जो अपेंडेजेस हमने पढ़े हैं, माउथ पार्ट्स पढ़े हैं, दे आर ऑफ च्यूइंग टाइप बिकॉज दे आर यूज फॉर मेस्टिकेटिंग द फूड. क्योंकि ये खाने को चबाने के काम आते हैं. सो दिस इज होल अबाउट दी माउथ पार्ट्स ऑफ कॉकरोचेज विच इंक्लूड्स टोटल 5 डिफरेंट काइंड ऑफ अपेंडेजेस वी हैव स्टडीड right now, which is starting from the labrum, which is the upper lip, then the mandible, first maxillae, labium or the second maxillae, or we can say the lower lip, and the last one is the hypopharynx. So I hope that you liked this video, and if you did, then please don't forget to subscribe, like, share, comment. Thank you.